तो अपने पास रॉयल इलेक्ट्रॉनिक्स में अभी स्टॉक में आ गया है ड्रोन का हाई डिस्चार्ज वाला बैटरी। यहाँ पर आप देख लो, यहाँ पर अपना 2200 mAh का बैटरी रहेगा 12 वोल्ट्स का, चैंपियन कंपनी का। इससे अपना आप स्पॉट वेल्डिंग किट भी चला सकते हो आराम से। यहाँ पर सुपर स्पॉट वेल्डिंग किट रखा हुआ है जो कि XC60 का यहाँ पर सॉकेट के साथ आता है। बस आपको प्लग करना और यूज़ करना आराम से। यहाँ पर बटन भी दिए हुए हैं, बटन से आप ऊपर नीचे अपना कर सकते हो जितने भी आपको उसके पावर में चलाना है। यहाँ पर अपना ये XC60 कनेक्टर वाला अपना स्पॉट वेल्डिंग किट, सुपर स्पॉट वेल्डिंग किट और अपना ड्रोन का बैटरी, ये दोनों स्टॉक में आ गया है। जिनको भी चाहिए फटाफट से जाओ और अपना ऑर्डर प्लेस करो, नंबर अपने स्क्रीन पे दिया हुआ है।